الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور بڑی باربرکت ذات ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر قسم کی بادشاہت ہے ہر قسم کا اختیار اس کے ہاتھ میں ہے وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور وہ ذات ہر چیز پر ہر طرح کی قدرت رکھنے والی ذات ہے اسی نے موت اور زندگی کا یہ کارخانہ بنایا تاکہ تمہارا یہ امتحان کرے کہ تم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے اور وہ ذات بڑی ہی غلبے والی اور بہت بخشنے والی ذات ہے صدق اللہ العظیم گزشتہ جمعہ میں اللہ کی توفیق سے
اللہ کے قانون عدل اور قانون رحمت کے حوالے سے بات ہوئی تھی، اور قانون رحمت کے حوالے سے بات جاری تھی. میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی اللہ کی توفیق سے، کہ اللہ نے ہمیں امتحان کے لیے پیدا کیا ہے. امتحان بہت مشکل امتحان ہے، اور امتحان کا نام سنتے ہی انسان کو مشکل کا احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور امتحان قانون عدل کے تحت ہوتا ہے، کیونکہ امتحان کا تقاضا ہے کہ عدل ہو. جس کا جتنا حق بنتا ہے اس کو دے دیا جائے، جس نے جو پرفارمنس دکھائی ہے اس کو اس کے بدلے میں اس کے نتیجے میں وہ کچھ دے دیا جائے جتنی اس کی پرفارمنس ہے، یہ عدل ہے. لیکن اللہ نے ایک اور قانون بنایا ہے، وہ ہے قانون رحمت. اور قانون رحمت وہ ہے جو عدل کے قانون کے تحت پکڑے جانے والے ہوں اور عدل کے قانون کے تحت فیل ہو جانے والے ہوں ان کو بھی پاس کر دیا جائے. جس قانون کے تحت وہ پاس ہوتے ہیں اس قانون کا نام ہے قانون رحمت. لہذا اللہ نے انسانوں کے پیدا ہونے سے پہلے ہی قانون رحمت بنا دیا تھا، اور قرآن کہتا ہے ان رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت ہر چیز پر حاوی ہے. اور میں نے آپ کے سامنے یہ حدیث رکھی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے انسانوں کے پیدا ہونے سے پہلے ہی ایک تحریر لکھوائی تھی، اس کے اوپر یہ لکھوایا تھا ان رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت میرے غصے کے اوپر حاوی. یہ لکھوایا تھا قبل ان یخلق الخلق، مخلوقات ابھی پیدا بھی نہیں ہوئی تھی، اس سے پہلے ہی اللہ نے یہ لکھوا دیا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں فہو مکتوب عند اللہ فوق العرش، یہ تحریر آج بھی اللہ کے عرش پر لکھی ہوئی ہے، اللہ کے عرش پر یہ بورڈ لگا ہوا ہے. کیا؟ میری رحمت میرے غصے کے اوپر حاوی ہے. سبحان اللہ. تو جو اللہ کا قانون رحمت ہے اس کے تحت بخشے جانے کی امید رکھنی چاہیے. اور جو لوگ جنت میں جائیں گے، یہ حدیث بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ جو لوگ جنت میں جائیں گے وہ اللہ کی رحمت سے جائیں گے. کوئی شخص اپنے عمل سے جنت میں نہیں جائے گا بلکہ اللہ کی رحمت سے جائے گا. تو عمل پھر کیوں کرتے ہیں؟ عمل اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی رحمت کے مستحق بن جائیں. سبحان اللہ. لہذا امتحان، اس کا پورا نظام یہ ذہن میں رکھ لیجیے. پھر وہ جس قانون کے تحت ہو رہا ہے وہ ہے قانون عدل، اس کو ذہن میں رکھ لیجیے. اور پھر اس کے اوپر قانون رحمت جو قانون عدل کو سپرسیڈ کرتا ہے، اس کو ذہن میں رکھ لیجیے. تو آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ اللہ نے امتحان کا تعارف کروانے سے پہلے اپنا تعارف، یعنی ممتحن کا تعارف کیوں کروایا. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، وہ ذات بڑی برکتوں والی ہے. سبحان اللہ. اور بڑی برکتوں والی ذات وہ ہوتی ہے جس میں سراسر خیر اور رحمت ہو، اور وہ خیر اور رحمت ہر وقت بڑھتی چلی جائے. لہذا اللہ کی رحمت ہمیشہ بڑھتی چلی جاتی ہے. ایک تو اس نے خود ہی کہہ دیا میری رحمت ہر چیز پر حاوی ہے، خود ہی کہہ دیا میری رحمت میرے غصے پر حاوی ہے، اور خود ہی اللہ نے ایک رحمت کا قانون بنا دیا. سبحان اللہ. تو اب اگر انسانوں کو جس طرح سے قانون بنایا تھا کہ ایوکم لیبلوکم ایوکم احسن عملا، کہ تم میں سے کون اچھے عمل کرنے والا ہے یہ امتحان کیا جائے، تو یہ امتحان ہر وقت ہو رہا ہے. انبیاء بھیج دیے، قانون عدل کے تحت پورا عدل تھا، پورا انصاف تھا، قطعاً کسی کے اوپر کوئی ظلم نہیں تھا، کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو یہ قانون بتا کے، انبیاء بھیج کے، نیکی کا راستہ بتا کے، برائی کا راستہ بتا کے امتحان کے لیے چھوڑ دی. اور امتحان بھی ہوتا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جتنی استطاعت اللہ نے کسی کو دی ہے اتنا امتحان. ایسے تو نہیں ہے کہ کسی کی استطاعت سے بڑھ کر تو اللہ امتحان لیتا ہی نہیں.
जितनी इस्तेदात दी है उतना इम्तिहान हो रहा है। अल्लाह, अब इसमें हर वक्त नेकी का रास्ता भी खुला है, बुराई का रास्ता भी खुला है, और उस नेकी और बुराई के रास्ते में अल्लाह अकबर, अगर नेकी हुई तो इंसान जन्नत के करीब हो गया, बुराई कर बैठा तो जहन्नम के करीब हो गया। हर लम्हा जन्नत और जहन्नम के फैसले हो रहे हैं, और फैसला, आखिरी फैसला कैसे होगा? फम्मा मन सकुलत मवाजीनहु, जिसके वजन नेकियों के बढ़ गए, फहुवा फी ईशति राबिया या वउलाइक हुमुल मुफ्लिहून, जो जिनके नेकियों के वजन बढ़ गए वो है कामयाब, वो है खुशी की जिंदगी में होंगे, और जिनके नेकियों के वजन कम हो गए, वम्मा मन खफत मवाजीनहु, नेकियों के वजन कम हो गए, ये वो फिर जहन्नम में जाएगा। ये है इम्तिहान, कुल इम्तिहान यही, इधर उधर से कोई चीज नहीं आनी। ये सुबह शाम फरिश्ते आते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फरिश्तों की ड्यूटियां बदलती हैं फजर और मगरिब के वक्त। जो फजर के वक्त आए हुए फरिश्ते हैं वो मगरिब, वो फजर और असर के वक्त, और वो असर के वक्त अपना दफ्तर लपेट के वो चले जाते हैं, और जो असर के वक्त फरिश्ते आते हैं वो फजर के वक्त अपना दफ्तर लपेट के चले जाते हैं। गोया इंसान की जिंदगी की एक किताब का, जिंदगी की किताब का एक वर्क मुकम्मल हो जाता, सारा दिन वो लिख के ले जाते। यही वो किताब है कि क्यामत वाले दिन अल्लाह ने आपके सामने कर देनी है, इकरा किताब, ये अपना खाता, अपनी किताब खुद पढ़। कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा, तेरा हिसाब लेने के लिए तेरी अपनी लिखी हुई किताब काफी, इधर उधर से कोई चीज लाने की जरूरत ही नहीं। ये ऐसे ही है जैसे ये चालान शुरू हुए थे और उसमें तस्वीर आ जाती थी, और तस्वीर वो खींच के घर भेज देते थे, आपकी गाड़ी, आपकी मोटरसाइकिल, उसके ऊपर नंबर, उसके ऊपर आप बैठे हुए, तस्वीर सामने है, आप उसका इनकार कैसे कर सकते? तो अल्लाह के यहां जो सारा निजाम है, ये दुनिया का नाकिस निजाम, अल्लाह के यहां कामिल निजाम है, प्रिसाइज्ड निजाम है। उस निजाम के तहत जब अल्लाह ने हमारे सामने हमारी पूरी जिंदगी की वीडियो बना के हमारे सामने रख दी कि ये लो, ये तुम्हारा खाता है, इक्रा किताबक कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा, आज तेरे हिसाब के लिए यही काफी है। लम्हा लम्हा जन्नत और जहन्नम के फैसले हो रहे हैं। अल्लाह, मैंने अर्ज किया था कि इस कदर सख्त इम्तिहान है कि जुबान से कभी कोई कलमा नाराजगी का निकला, अल्लाह की नाराजगी का कलमा निकला, अल्लाह ताला उसे एक कलमे की वजह से इसको जहन्नम ही लिख देता। जुबान से कोई कलमा अल्लाह की खुशनुदी का निकला, अल्लाह इसको उस कलमे की वजह से जन्नत ही लिख देता। हर लम्हा जन्नत या जहन्नम के फैसले हो रहे हैं। लिहाजा ये है वो इम्तिहान का पूरा निजाम। अगर अल्लाह का कानून रहमत ना हो तो उस मुश्किल इम्तिहान में दो मुश्किलात मैंने अर्ज किया था कि उसका भी जायजा ले लीजिए कि दो मुश्किलात पैदा हो गई, एक अंदर का दुश्मन है, एक बाहर का दुश्मन है, एक इबलीस और उसके लश्कर हैं जो हमारे दुश्मन हैं, जो हमें नेकी के रास्ते पर जाने नहीं देते, जिसने तय किया था कि मैंने जन्नत में नहीं जाने देना, और एक इंसान का नफ्स है, इन्ना नफ्स लम्मारतुन बिस्सू, नफ्स भी हमेशा बुराई की तरफ लेके जाता है, इल्ला मा रहम रब्बी, सिवाय उस नफ्स के जिसके ऊपर अल्लाह की रहमत हो जाए, फिर मामला रहमत का है। लिहाजा जो बात बनेगी वो रहमत के कानून से बनेगी। यही बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि सद्देदू व कारिबू, ठीक ठीक अमल करते रहो, सुन्नत के करीब लगे रहो, किताब सुन्नत पर अमल करते रहो, वअलमू, लेकिन जान रखो, लन युदखिल अहदकुम अमलहुल जन्ना, किसी को उसका अमल जन्नत में नहीं लेके जा सकता। अमल करते रहो, लेकिन अमल करते हुए ये एहसास हर वक्त रहना चाहिए कि मुझे मेरा अमल जन्नत में नहीं लेके जा सकता। सहाबी पूछता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको भी आपका अमल जन्नत में नहीं ले जा सकता?
فرمایا بلا انا مجھے بھی میرا عمل جنت میں نہیں لے کے جا سکتا الا ان يتغمدني الله برحمته وفضل اللہ اپنی رحمت اور فضل سے مجھے ڈھانپ لے تو میں جنت میں جا سکتا ہوں. اللہ اکبر. گویا مجھے آپ کو ہم سب کو رحمت کی ضرورت ہے. اور رحمت کتنی ہے اس کے بارے میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھی تھی کہ کافر کو بھی پتہ چل جائے نا کہ اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے تو وہ بھی جنت کی امید لگا کے بیٹھ جائے. اللہ اکبر. جنت سے مایوس نہ ہو. اور مومن کو اگر پتہ چل جائے اللہ کی پکڑ کتنی سخت ہے تو مومن کی بھی امید ختم ہو جائے کہ پتہ نہیں مجھے جنت ملے گی کہ نہیں ملے گی. اللہ اکبر. لہذا اللہ کی رحمت کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ بس رحمت کا کی امید لگا کے بیٹھ جائے کہ بس مجھے اللہ اپنی رحمت سے جنت میں لے جائے گا. اللہ کی رحمت بھی ہے, اللہ کی پکڑ بھی ہے. دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے. لیکن قانون رحمت اللہ کا, سبحان اللہ, وہ اتنی وسیع رحمت ہے. حدیث میں آتا ہے جعل اللہ تعالی رحمتا مئت جزء, جعل اللہ رحمتا مئت جزء, اللہ نے رحمت کے 100 حصے کر دی, اس کو 100 حصوں میں تقسیم کر دیا. وانزل علی الارض جزءا واحدا, زمین پر اللہ نے ایک حصہ, 100 میں سے ایک حصہ اللہ نے زمین پر نازل کیا ہے. وَأَمْسَكَ عِنْدَهُ 99 حصے اللہ نے اپنے پاس رکھے. اللہ اکبر. زمین پہ جتنی رحمت اللہ کی ہو رہی ہے, ہم لوگ گناہ کر رہے ہیں اللہ کا عذاب نہیں آتا, یہ اللہ کی رحمت ہے. وہ ہمارے گناہوں کے باوجود, نافرمانیوں کے باوجود رزق دیے چلا جاتا ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے. جو مخلوقات آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحمت کا, محبت کا, شفقت کا اظہار کرتی ہیں, یہ سارا کا سارا جو پوری دنیا کے اندر آپ کو رحمت کے مظاہر نظر آتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فذلک الجزء, وہ جو 100واں حصہ ہے اللہ کی رحمت کا, تتراحم الخلائق, ساری مخلوقات کے اندر جو رحمت کے جذبے دیکھتے ہیں وہ اللہ کی رحمت کے 100واں حصے کے سبب ہے. 100واں حصہ بس, اسی 100واں حصے کے سبب آج تک اور رہتی دنیا تک جتنے آپ محبت کے مظاہر دیکھ رہے ہیں, شفقت کے, رحمت کے, ایک دوسرے کے اوپر رحم کرنے کے جتنے مظاہر ہیں, اللہ, کیڑے مکوڑے ایک دوسرے سے, کیڑے مکوڑوں کے اندر بھی رحمت کا جذبہ ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنگلی درندہ یا کوئی مویشی چوپائے, وہ بھی جتنے مرضی تیز ہوں, جب وہ بھاگتے دوڑتے ہیں یا اچھل کود کرتے ہیں تو اپنے بچوں کو کبھی اپنے پاؤں کے نیچے نہیں روندتے. کیوں؟ ان کے اندر رحمت کا جذبہ ہے. تو یہ سارا کچھ جتنا دنیا کائنات میں نظر آتا ہے, یہ ہر چیز اللہ کی رحمت کے 100واں حصے کے سبب ہے. اور وہ جو 99 اپنے پاس رکھے ہیں وہ کس لیے رکھے ہیں؟ سبحان اللہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ نے اپنے پاس رکھے ہیں قیامت والے دن کے لیے. یرحم بها عباد اللہ یوم القیامہ, اس کے ذریعے اللہ اپنے بندوں پر قیامت والے دن رحمت کرے گا. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے فَإِذَا كَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, جب قیامت کا دن ہوگا, اکملہا بہذہ الرحمہ, اللہ کریم اس رحمت کے 100 حصوں کو مکمل فرما دے. پھر اللہ کی رحمت کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ. کتنے لوگ بخشے جائیں گے, کتنے لوگ پکڑے جائیں گے, اور اگر اللہ کی رحمت کے باوجود لوگ پکڑے جائیں اس سے بڑی بدبختی اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو دنیا میں جو اللہ کی رحمت کے مظاہر ہیں اس میں وہ جو امتحان کی بات میں عرض کر رہا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے امتحان کا نظام ایسا بنایا ہے کہ اس میں انسان اپنی مشکل میں پھنسا ہوا ہے, تو وہ جو ممتحن ہے اس نے امتحان دینے والے کے پیدا ہونے سے بھی پہلے رحمت کا قانون بنا دیا تھا,
और रहमत भी ऐसी जो हर वक्त बढ़ती चली जाती है, तो ये कैसे हो सकता है कि इसकी मुश्किल का एहसास मुमतहिन को ना हो। इसलिए फरमाया कि मन जा बिल हसनत फला हुआ शुरम सालिहा, कि ऐसा करते हैं कि तुम में से कोई अगर एक नेकी किया करेगा ना तो हम 10 लिख लिया करें। मन जा बिल हसना, ऐसा भी कोई मुमतहिन देखा दुनिया कायनात? इम्तिहान देने से पहले कानून रहमत बता रहा है कि तुम ऐसा किया करो, तुम्हारा मामला नेकी और बदी के साथ है, नेकी और बुराई का हिसाब चल रहा है, नेकी बढ़नी है तो जन्नत मिलनी है, बुराई बढ़ गई तो जहन्नम होनी है, तुम ऐसा करो मन जा बिल हसनती फलहु अशरु अमथालिहा, तुम नेकी करोगे तो मैं 10 लिख लिया करूंगा, वमन जा बिसैया और जो बुराई करेगा फला युजदा इल्ला मिसलहा, उसके ऊपर हमने कोई और कुछ भी उसके ऊपर बोझ नहीं डालेंगे सिवाय इसके कि जितना उसने गुनाह किया है बस वो एक ही लिखे, गुनाह किया तो एक, नेकी की तो 10। अब और क्या चाहिए? एक गुना, एक नेकी, दिन में अगर किसी शख्स ने एक नेकी की है, एक गुना किया है, तो उसकी नेकियां 10 लिखी जाएंगी, गुना एक लिखा जाएगा, फिर भी कभी हो सकता है कि बंदा जहन्नम में चला जाए? अल्लाह अकबर, कोई इम्कान बाकी रहता है? लेकिन ये बदबख्त इंसान फिर भी अपनी नेकियों का खाता पूरा नहीं कर सका, अल्लाह। बल्कि हदीस में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है फरिश्तों को, जब ये मेरा बंदा नेकी का इरादा करे ना तो एक नेकी उसी वक्त लिख लिया करो, नेकी के इरादे पर एक नेकी लिख लिया करो, अंदाजा तो करें क्या गफूरुर रहीम है, क्या रहमान है, क्या रहमतों वाली जात है। नेकी का इरादा किया, फरमाया कि एक नेकी फौरन लिख लिया करो, और अगर नेकी कर ही ले तो फिर 10 लिख लिया करो, और अगर गुनाह का इरादा करे तो फरमाया कुछ ना लिखा करो, ला तक तो बूहा, गुनाह का इरादा किया हुआ है तो हो सकता है तर्क कर दे, छोड़ दे, गुनाह ना करे, तो गुनाह के इरादे पर फरमाया कुछ ना लिखा करो, अल्लाह। और अगर गुनाह कर लिया, इरादा करके जितनी मर्जी देर फिरता रहा, अल्लाह ताला फरिश्तों को कहता है कुछ ना लिखो, लेकिन फिर जब ये गुनाह करता है तो अल्लाह ताला हुक्म देता है बस एक गुनाह लिखना, अल्लाह अकबर। और अगर गुनाह का इरादा करके फिरता रहा, सुभान अल्लाह, और फिर गुनाह नहीं किया, वतारा का हो, गुनाह का इरादा तर्क कर दिया, तो भी अल्लाह फरमाता है इसकी एक नेकी फिर भी लिख दो, फिर भी इसकी एक नेकी लिख दो, अल्लाह अकबर। बल्कि हदीस के अल्फाज ये हैं, औ तारका हा औ लम यामल बिहा, इरादा तर्क कर दिया, ये तो बहुत बड़ी बात है। कभी कभार ऐसे होता है कि बंदा गुनाह का इरादा करके फिरता होता है लेकिन गुनाह कर नहीं सकता, किसी भी वजह से कर नहीं सका, लम यामल बिहा, गुनाह का इरादा था नहीं कर सका, नहीं किया, फरमाया इसको एक नेकी फिर भी लिख दो, अंदाजा तो करें इसके बाद जहन्नम में जाने का और इस इम्तिहान में फेल हो जाने का इम्कान ही क्या बाकी रहता है कि नेकी और गुनाह का एक और 10 की रेशो है और मौज लगी हुई है, पूरी जिंदगी का निजाम अल्लाह ने अपनी रहमत के सबब ऐसा बना दिया है ताकि कोई शख्स भी कानून अदल के तहत पकड़ा ना जाए। इसलिए फरमाया है कि किसी को उसका अमल जन्नत में नहीं लेके जा सकता, वो सिर्फ अल्लाह की रहमत से जन्नत में जा सकता, अल्लाह अकबर। लेकिन ये इंसान फिर भी अपनी जिंदगी में नेकी का खाता पूरा नहीं कर सका, तो अब अगर दुनिया का कोई मुमतहन हो, जितना मर्जी बड़ा एहसान कर दे, तो फिर उसके बाद वो यही कहेगा ना, मैंने तुझे एक और 10 की
छूट दे दी थी, अब उसके बाद क्या चाहिए था? अगर तू फिर भी जहन्नम में जाता है तो जाओ, लेकिन ये गफूर रहीम है, ये तबारक अल्लज़ी है, उसकी रहमत और बरकत किसी जगह रुकती नहीं है। अगर वो 1 और 10 की रेशो देकर रोक देता तो इसका मतलब ये होता कि अल्लाह की रहमत की हद आ गई है। तो अल्लाह की रहमत की हद तो नहीं आती, उसकी रहमत को तो लामहदूद है। इसलिए फिर अल्लाह ने 1 महीना अता फरमा दिया। ये जो महीना है शहरुन मुबारकुन, बरकत वाली जात ने बरकत वाला महीना अता फरमा दिया है कि इसके अंदर अल्लाह की रहमतें यूं निछावर होती हैं कि हर वक्त बढ़ती चली जाती। कितनी बढ़ती, क्या कुछ होता है ये सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता। अल्लाह इस रमजान में क्या कुछ, अल्लाह किसी को जो कुछ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है वो गोया बहुत थोड़ा है उसके मुकाबले में जो कुछ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया। इसके अंदर कितनी रहमतें अल्लाह की, ये गोया पूरी जिंदगी में गुनाह बख्शवाने का अल्लाह ने 1 महीना अता कर दिया कि अगर तुम 1 और 10 की रेशो के बावजूद नहीं अपने गुनाह बख्शवा सके तो चले 1 महीना दे देते हैं जहां हम नेकी को 700 गुना तक बढ़ा देते। रह गया तुम्हारा वो बहाना कि ये नफ्स मुझे नेकी की तरफ जाने नहीं देता और शैतान मुझे नेकी की तरफ जाने नहीं देता। वो जो दो दुश्मन है वो बहाना भी खत्म कर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब पहली रात होती है, इदा काना अव्वल लैलत मिन रमदान, जब पहली रात होती है अव्वल लैलत मिन रमदान, रमजान की पहली रात होती है, सुफ्फिदत शयातीन व मरदत जिन, बड़े बड़े जिन और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। अल्लाह अकबर। व फुतिहत अबवाबुल जन्ना व गुल्लिकत अबवाबुन नार, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। क्या मतलब है इसका? बल्कि एक हदीस में आता है फुतिहत अबवाबुल जन्ना, जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वलम युगलक मिन्हा बाब, उसका एक भी दरवाजा बंद नहीं रखा जाता, सारे ही दरवाजे खोल दिए जाते। जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, वलम युफ्ता मिन्हा बाब, सारे ही दरवाजे खोल, सारे दरवाजे जहन्नम के बंद कर दिए जाते हैं, एक भी दरवाजा खुला नहीं रखा जाता। अल्लाह क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि जन्नती फिजा बन जाती है, फिजा जन्नती बनती है। और फिर वो जो दिल था ना, वो नफ्स जो पहले नेकी की तरफ रगबत नहीं करता था, उसके लिए जन्नती फिजा बना दी है कि अब इसकी रगबत नेकी की तरफ होना शुरू हो जाए। और रह गया वो बाहर वाला दुश्मन शैतान और उसके लश्कर इबलीस, सुफ्फिदत शयातीन, शयातीन को वैसे जकड़ लिया जाता है, और अंदर वाला जो नफ्स है इसके लिए वैसे माहौल जन्नती बना दिया। अब बताओ नेकी ना करने का अब क्या बहाना रह गया है? अल्लाह अकबर। फिर जाके फरिश्ता मुनादी करने वाला मुनादी करता है, या बागी अल खैर अकबिल व या बागी शर अक्सर, ए बुराई को, ए नेकी को तलाश करने वाले अब तो आजा, अब सारा माहौल बन गया है, नेकी का अकाउंट बैलेंस भी, नेकी का जो अजर है वो भी बहुत बड़ा कर दिया गया है, नेकी का अजर भी बहुत बढ़ा दिया गया है, और नफ्स का बंदोबस्त भी कर दिया है और शैतान का बंदोबस्त भी कर दिया। और अब भी अगर कोई बुराई ढूंढता है, या बाग ये शर अक्सर, ऐ बुराई के मुतलाशी अब तो बाज आ जा। अल्लाह और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वलिल्लाहि तक़ाउ मिनन नार, जब ये माहौल बन जाता है तो अल्लाह ताला हर रात, वदाली का कुल लैलतिन, अल्लाह ताला हर रात जहन्नम से आजादी के परवाने जारी करता, हर रात जहन्नम से आजादी के परवाने जारी। ये है अल्लाह की रहमत, और ये है रमजान, ये है वो महीना जो हमें मिला, तो ये अल्लाह की रहमत का मजहर है।
और मैं ये समझता हूं कि जितना बड़ा रिलीफ पैकेज अपनी गुनाह बख्शवाने के लिए अल्लाह ने दिया है, ये अगर किसी शख्स की जिंदगी में, हर शख्स की जिंदगी में एक दफा आ जाता उतना ही काफी था। लेकिन अगर एक दफा आता, इतना बड़ा पैकेज है कि ये एक दफा ही अपनी मगफरत करवा लेने के लिए काफी था। लेकिन अगर एक दफा आता तो उसका मतलब ये होता कि अल्लाह की रहमत की हद आ गई है। उसकी चूंकि रहमत की हद कोई नहीं, इसलिए ये हर साल आ जाता है। सुभानअल्लाह, हमें बख्शवाने के लिए, हमारे गुनाह जो बढ़ गए होते हैं उनको कम करने के लिए, नेकियां जो कम हो गई होती हैं उनको बढ़ाने के लिए। सुभानअल्लाह। लिहाजा नेकियों का एहसास के साथ, इस एहसास के साथ कि अल्लाह मेरी नेकियां कम हो चली हैं तू उनको बढ़ा दे, और अल्लाह के निजाम इम्तिहान के ऊपर ईमान रखते हुए, अगर कोई शख्स रोजा रखता है ना, मन सामा रमदाना ईमान वहतेसाबन, जिसने रोजा रखा, सिर्फ रोजा नहीं रखा, ईमान और एहतिसाब के साथ रखा। ईमान यह है कि उसको अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान, जन्नत दोजख पर ईमान, अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान, तमाम अजज़ाए ईमान, आखिरत पर ईमान, जवाबदेही पर ईमान, अल्लाह के निजाम इम्तिहान पर ईमान, वो ईमान रखते हुए और फिर रोजा रखता है और उसके दिल में होता है एहतिसाबन, अल्लाह मेरी नेकियां कम हो रही हैं तो इनको बढ़ा दे, मैं इसलिए रख रहा हूं, अल्लाह मेरे नेकियों का अकाउंट बैलेंस पूरा कर दे। फरमाया जो इस एहसास के साथ रोजा रखता है वो फिर अलहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, उसके गुज़श्ता जिंदगी की गुनाह माफ। इस एहसास के बगैर जो लोग रोजा रखते हैं, इस एहसास के बगैर उनका रोजा कबूल नहीं है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई शख्स, कितने ही रोजेदार ऐसे हैं, कम मिन सायमिन लैसा लहू मिन सयामिही इल्ला ज़मा, कितने ही रोजेदार ऐसे हैं जिनको रोजे से सिवाय भूख प्यास के और कुछ नहीं मिलता, और जो शख्स झूठ पर झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना, कौल ज़ूर वल अमल बिही, झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना अगर कोई शख्स नहीं छोड़ता, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को कोई जरूरत इस बात की नहीं है कि तुम अपने मेदे को तकलीफ दो, खाना और पीना छोड़ दो, इसकी कोई जरूरत नहीं है। गोया रोजा सिर्फ मेदा का नहीं, मेदे का नहीं होता, रोजा सारे जिस्म का होता। अगर ऐसा रोजा रखोगे तो गुज़श्ता जिंदगी के सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। और अगर ये जो रात को क़याम करना है, ये है तो सलातुत तत्तव्वो, नफल नमाज है, उसका रोजे के साथ ताल्लुक भी कोई नहीं है, आप अगर पूरे महीने में एक भी तरावी ना पढ़ो, एक दफा भी क़याम ना करो, तो गुनाह कोई नहीं, नुकसान तो है। अब वो नफल नमाज भी अगर उसी एहसास के साथ खड़ा है, मन काम रमदाना ईमानम वहतिसाबन, रात को अल्लाह के सामने खड़ा हो जाता है, अल्लाह मेरी नेकियों का खाता ठीक नहीं है, तू मेरी नेकियों का खाता ठीक कर दे, इसलिए खड़ा हो जाता। फरमाया वो फिर अलहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, उसके भी गुज़श्ता सारी जिंदगी गुनाह माफ। बल्कि अगर सिर्फ लैलतुल कदर को अल्लाह ताला हम सबको आखिरी अशरा भी नसीब फरमाए, आखिरी अशरे की जो पांच ताक रातें, फरमाया मन कामा लैलतुल कद्र, जो लैलतुल कद्र को क्याम करे उसी एहसास के साथ, ईमान व एहतिसाबन, एहसास वही है कि अल्लाह मेरी नेकियों का खाता पूरा कर दे, और वो इस ख्याल से रात को क्याम करता है लैलतुल कद्र को, फरमाया उसके भी गुज़श्ता सारी जिंदगी के गुनाह माफ। अब इतनी बड़ी रहमत अल्लाह की, इतना बड़ा रहमत का पैकेज, और अगर कोई शख्स इसमें भी अपनी रहमत, अपनी अल्लाह की रहमत से अपनी मगफरत नहीं करवा सका, तो फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन हुरिम खैरा फकद हुरिम, जो इसकी खैर से महरूम हो गया, असल महरूम वो है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मिंबर पर चढ़ते हुए तीन दुआओं पर आमीन कहा था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली सीढ़ी पर कदम रखा आमीन, दूसरी सीढ़ी पर आमीन, तीसरी सीढ़ी पर आमीन। लोगों ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले तो कभी नहीं किया, आज क्यों किया?
फरमाया जिब्रील आए थे, उन्होंने तीन बददुआएं की थी, मैंने आमीन कह दी। पहली बददुआ उसके लिए जिसको रमजान मिला और वो रमजान में नेकियां करके अपनी मगफरत नहीं करवा सका, उसके ऊपर अल्लाह की लानत। मैंने कहा आमीन। अब अबअदहुल्लाह, इसका माना है अल्लाह उसको हमेशा के लिए अपनी रहमत से दूर कर। मैंने कहा आमीन। जिस शख्स को बूढ़े वालदैन मिले और वालदैन की खिदमत करके वो अपनी बख्शिश नहीं करवा सका, उसके ऊपर भी लानत, अबअदहुल्लाह। मैंने कहा आमीन। और तीसरा वो शख्स जिसने मेरा नाम नामी इसमें गिरामी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसमें गिरामी सुना और फिर आप पर रहम आपके लिए रहमत की दुआ नहीं की, सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम नहीं कहा, फरमाया उसके ऊपर भी लानत। तो जिब्रील ने दुआ की थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन फरमाया। अल्लाह, तो रमजान के अंदर क्या कुछ है, बस एक हदीस सुन लीजिए। एक हदीस तो है, उसकी सनद जो है वो कोई कन्फर्म नहीं है, लेकिन हदीस बड़ी शानदार कि लौ यालमुल इबादु मा फी रमदान, लोगों को अगर पता चल जाए ना कि रमजान में क्या कुछ है, अल्लाह, लतमन्नत उम्मती अन तकून सनत कुल्लह रमदान, तो मेरी उम्मत इस बात की ख्वाहिश करे कि सारा साल रमजान ही रहे, कोई और महीना आए ही ना। पता नहीं क्या कुछ है इसके अंदर, अल्लाह। और दूसरी हदीस जो सही, उसमें हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु, उनको ख्वाब आया, वो फरमाते हैं कि एक दो शख्स आए थे मदीना के अंदर रहने लगे, कहीं दूर से आए थे। एक शख्स इबादात में बड़ा तेज था, बहुत मेहनत करता था, दूसरा जरा ढीला था। जो वो जो तेज मेहनत करता था वो शहीद हो गया किसी जंग में, और दूसरा उसके बाद एक साल जिंदा रहा और फिर बाद में तभी मौत, वो भी फौत हो गया। तो ख्वाब में मुझे वो दोनों मिले, मैंने देखा कि जन्नत के दरवाजे पे खड़े हैं और जन्नत के दरवाजे से आवाज़ आई है, और वो जो बाद में फौत हुआ है उसको पहले जन्नत में बुलाया गया है, और वो जो शहीद हुआ था उसको बाद में बुलाया गया। कहते मैं तो हैरान हो गया कि ये क्या मामला। मैंने शुरू सहाबा के साथ बात की कि वो जो शहीद हुआ था उसको बाद में जन्नत मिली, जो तभी मौत मरा है एक साल बाद उसको पहले जन्नत मिली। बातें करते करते लोग बड़ी ताज्जुब करते रहे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, कैसा ताज्जुब करते हो, वो शख्स जब एक साल बाद जिंदा रहा है तो उसने रमजान नहीं पाया, उसने रमजान में नेकियां नहीं की, उसने सजदे नहीं किए, तो कैसे हो सकता है कि वो उससे आगे ना बढ़े। अल्लाहु अकबर, ये क्या कुछ इस रमजान के अंदर है। अल्लाह ताला इससे हमें कमा हक हो इस्तेफादा करने और अपनी मगफरत करवा लेने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।